गुरुजी, हम बात करेंगे काली खांसी की समस्या के बारे में। लक्षण बताएं पहले बीमारी के और फिर आयुर्वेदिक निदान दें। ये काली खांसी में रोगी को जैसे कौवा कड़ा कड़ा करता है, ऐसे ठक ठक आवाज आती है। खांसते खांसते आंखों से पानी और पेशाब भी निकलना शुरू हो जाता है जी। और ये रोग एक बार जब स्टार्ट हो जाती है खांसी, तो 15-15, 20-20 मिनट तक खांसने वाले का हाल बेहाल हो जाता है। और इसके लिए बहुत बड़ी बड़ी दवाइयाँ बना रखी है, परंतु उनसे लाभ नहीं है। और जो अब टीवी के लाभ माध्यम से मैं आपको नुस्खा बताने जा रहा हूँ, यदि आप इस नुस्खे को अपनाते हैं तो मैं दावे से कह सकता हूँ कि आपकी काली खांसी ऐसे समाप्त होगी जैसे जलती अग्नि में पतंगा नष्ट होता है। जी। सबसे पहले आप छोटी पीपल लें, फिर बांसी लें, सूखे केले के पत्ते जला के उसकी भस्म तैयार करें और विष्णुकांत अजहरा जिसको बोलते हैं, इसको उखाड़ करके सुखा के जला के इसकी भस्म तैयार करें। इस चारों भस्में बराबर मात्रा में लेके किसी बर्तन में मिला के किसी शीशे में रख लें। इसमें से काली मिर्च के दाने के बराबर भस्म लेके सीतोपलाजी चूर्ण आप किसी भी आयुर्वेदिक दुकान से ले सकते हैं। उसमें चाय वाला आधा चम्मच चूर्ण में जो आपने चारों भस्म में मिला के काली मिर्च के दाने के बराबर निकाली है, उसको मिला दें और इसको शहद में मिला के चिटा दें। अब काली खांसी आपकी ऐसे समाप्त होगी जैसे जलती अग्नि में पतंगा नष्ट होता है। परंतु इसमें खान पान पर ध्यान देना कि आपने गेहूं का प्रयोग नहीं करना। काले चने, सोयाबीन, मूंग, मोठ, बाजरा, चुलाई, सिंघाड़े अपनी इच्छा के अनुसार कम ज़्यादा ले सकते हैं। इनको धो के सुखा के इकट्ठा मिला लें। फिर इसमें 50 ग्राम अजवाइन भून के, 100 ग्राम तिल भून करके मिला के इसका आटा पिसाना है। आटा इसका ऐसा पीसा जाएगा जैसे नदी के किनारे का रेता हाथ में लेने से सरकता है। आटा ज़्यादा बारीक नहीं करना, आटे को छानना नहीं है, इसकी चोकर नहीं निकालनी। अब दाल सब्जी जो भी आपने खानी है उसको बना सकते हैं। सब्जी मौसम के अनुसार जो भी सब्जी नरम छिलके वाली उसको छिलके के साथ लेना। हरी पत्तेदार सब्जियां तो ज़्यादा से ज़्यादा लेना और जितनी भूखा उतना आटा लेके सख्त गूंद के खुले पानी में इसको डुबो के रख दें। इतने में आपने दाल सब्जी जो भी बनानी उसको बनाए। उसमें सिंधा नमक या काला नमक डालना है, आयोडीन नमक नहीं डालना। और हल्दी डालनी जब इसको पकाना। और पकने के बाद इसमें जब खाने लगे तब भी जीरा, सौंठ, बड़ी इलायची, दालचीनी,
ये 4 चीज़ें कूट के पीस के पाउडर बना के रख लें। चुटकी भर इसका डालना है उसमें जब आप खाने लगें, और 2 गिलास पानी उबाल के शीशे के गिलास में रख लें। जब पानी का टेम्परेचर 15 से 18 डिग्री रह जाए तो इसमें लहसुन, प्याज, अदरक कूट के पीस के उसका रस निकालें। 2 चम्मच, एक चम्मच दोनों गिलासों में मिला दें। बाकी जो उसका कचरा बचा उसको सब्जी में मिला के रख लें। अब आटे को निकालें आप पानी में से। आटा आपका मुलायम हो गया, सख्त रखा था। अब इसकी रोटी आपने ऐसे बनानी जैसे बाजरे की होती है। गेहूं की रोटी से थोड़ी मोटी, मक्की की रोटी से थोड़ी पतली। जब रोटी आपकी अच्छी तरह सिक जाए तो थाली में डाल के दाल सब्जी जो भी बनाई उसमें उसके ऊपर से डाल दें। और जो आपने जीरा, सौंठ, बड़ी इलायची, दालचीनी मसाला बना रखा था, चुटकी भर डालना, ज़्यादा नहीं डालना। और जो लहसुन, प्याज, अदरक की चटनी बना के कचरा बचा था वो भी इसमें मिला देना। अब इस रोटी को 5 मिनट तक दाल सब्जी में मुलायम होने देना। फिर इसको मसलो, चूर करके गिराइए। छोटी छोटी खानी, सूप जैसी पीनी तो और भी अच्छा। 4-5 गिराई खाना खाया, ऊपर से 2 घुट पानी पिया। फिर 4-5 गिराई खाना खाया, 2 घुट पानी पिया। पानी पीने में, खाना खाने में आप 1 घंटे का समय लें। फिर खाना खा के दांतन कूड़ा करके 5 मिनट के लिए वज्रासन बैठें। 5 मिनट बाद उठ के, दिन का टाइम है तो कम से कम 15 से 20 मिनट थोड़ा घूम ले। फिर 20 मिनट के लिए सब आसन लेटें। 5 मिनट के लिए बाईं साइड करवट लें, 3 मिनट के लिए दाईं साइड करवट लें। अब इसके बाद उठ करके आप अपना काम धंधा जो भी करें, शरीर में आपको इतनी ताकत आएगी जैसे आप 8 घंटे की निद्रा पूरी करके स्वस्थ उठे हैं, ऐसे उठेंगे। अब आपको खांसी नहीं आएगी। जब भी आपको खांसी के आने का थोड़ा सा भी साहस हो तो उसी टाइम जो चारों भस्में बना के आपने गोलियां बना रखी हैं, काली मिर्च के दाने के बराबर इतनी गोली सीतोपलाजी चूर्ण में मिला के उसको ले लें। ऊपर से गुनगुना पानी पी लें। अब आपको खांसी नहीं